Today we will study chapter 21 of GK, Amazing World of Birds. Here in this chapter, students, we will learn some amazing facts about the birds. We have to identify the birds by reading the description and seeing their picture. First is, it is a large water bird with a pouch below its beak to store food. ये क्या है? एक बहुत ही बड़ा वाटर बर्ड है. इसकी बीक के नीचे एक पाउच होता है जिसमें ये अपना फूड स्टोर करता है. द नेम ऑफ दिस बर्ड इज पेलिकन. नेक्स्ट इज, it is a large wading bird that hunts for fish in shallow lakes and rivers. While hunting, it stands in the water mostly on one leg and pretends to be sleeping. The bird is heron. See the picture of this bird. ये क्या है? एक बहुत बड़ा बर्ड है जो शैलो लेक्स एंड रिवर्स में, जो कम गहरी होती हैं लेक्स और रिवर्स, उनमें हंटिंग करता है फिश की. और हंटिंग करते समय ये क्या करता है? इट स्टैंड्स इन द वाटर. ये पानी में खड़ा हो जाता है मोस्टली ऑन वन लेग, एक लेग पर खड़ा हो जाता है और ऐसे प्रिटेंड करता है जैसे ये सो रहा हो. द नेम ऑफ दिस बर्ड इज हेरन. नेक्स्ट इज, इट इज द बिगेस्ट ऑफ ऑल सी बर्ड्स, having a wingspan of any bird 3.7 meter across. The name is albatross. This is the pic of this bird, albatross. ये क्या है कि ये सारे सी बर्ड से सबसे बड़ा बर्ड है और इसके विंग स्पैन क्या होता है कि जब ये अपने विंग्स को स्ट्रेच करता है तो उनके बीच में डिस्टेंस जो है वो नियर अबाउट 3.7 मीटर का होता है. सो द नेम ऑफ द बर्ड इज albatross. नेक्स्ट इज, it is a migratory bird that keeps its mouth open while flying to catch insects. It takes short naps during its flight. The name is frigate bird. ये बर्ड क्या है? जब ये फ्लाई करता है तो अपना मुंह ये खुला रखता है सो दैट कि इसके मुंह में इंसेक्ट्स वगैरह आते रहें. और फ्लाइट के दौरान ही उड़ते उड़ते ये शॉर्ट नैप्स क्या होता है? थोड़ी देर के लिए, जैसे झपकी लगाना, सोना. तो उसी फ्लाइट के दौरान ये शॉर्ट नैप्स ले लेता है. द नेम ऑफ दिस बर्ड इज फ्रिगेट बर्ड. नेक्स्ट इज, this bird flies over the sea and hardly lands on water. It chases other birds and forces them to drop their food. The name of the bird is swift. ये बर्ड क्या है? ये सी के ऊपर फ्लाई करता है और वाटर में लैंड नहीं करता, नीचे नहीं उतरता. ये बर्ड्स का पीछा करता है और तब तक पीछा करता रहता है जब तक कि उनके मुंह से उनका खाना ना गिर जाए. द नेम ऑफ दिस बर्ड इज स्विफ्ट. Next is, this bird builds a wall across the opening of its nest and then seals itself in it and brings up its chicks there. ये bird क्या है? Red billed hornbill. Red billed hornbill ये bird का नेम है. ये bird क्या है कि अपनी जो ये नेस्ट बनाता है उसकी ओपनिंग जो खुला हुई साइड होती है वहाँ पर एक वॉल सी बना लेता है, फिर उसमें अपने आप को बंद कर लेता है और वहाँ पर अपने चिक्स को नर्चर करता है. द नेम ऑफ द बर्ड इज रेड बिल्ड हॉर्नबिल. नेक्स्ट इज, it is one of the tiniest birds in existence. It weighs less than 35 grams. ये बहुत ही छोटा सा बर्ड है, वन ऑफ द टाइनिएस्ट बर्ड्स है और इसका वेट जो है 35 ग्राम से भी कम है. द नेम इज आइलैंड रेल. दिस इज द बर्ड. नेक्स्ट इज, it is a large ground bird with a long tail. This bird is killed for sport and food. The name is pheasant. ये बर्ड क्या है? लार्ज ग्राउंड बर्ड, ज़मीन पर रहने वाला बर्ड है विद अ लॉन्ग टेल. इसकी टेल बहुत बड़ी होती है. दिस बर्ड इज़ किल्ड फॉर स्पोर्ट एंड फूड. खेलने के लिए, शौक के तौर पर और खाने के लिए. फॉर फूड इसको मारा जाता है. द नेम इज़ pheasant. So that's all about the chapter. In this chapter, students, we have learnt about some amazing facts about the birds. So you have to write the answers in your book. Okay.